नमस्कार, मैं सुशील कुमार उपाध्याय पुणे नए अपडेट के साथ आप लोगों को समझ प्रस्तुत हो रहा हूँ। जैसा साथियों मैं बता रहा था कि आज दिल्ली के जंतर मंतर पर फेसबुक का धरना प्रदर्शन चल रहा है और इसी कड़ी में आपको मैंने बताया कि राज्यसभा सांसद सज्जन सिंह ने भी हमारे सभा को संबोधित किया और हमारा समर्थन किया। साथियों, उन साथियों के मुंह पे बड़ा तमाचा है जो इस धरने का विरोध कर रहे हैं। मैं आपको ले चल रहा हूँ दिल्ली के जंतर मंतर, जहाँ पर प्रेरकों की सभा चल रही है और सरकार विरोधी नारे लग रहे हैं। पूरी रिपोर्ट आप देखिए जंतर मंतर से सुशील कुमार उपाध्याय के साथ। सभी जो यहाँ पहुंचे हैं और इस मंच की शोभा बढ़ाई है, मैं उनका हरियाणा की तरफ से हरियाणवी भाषा में राम राम भाइयों। राम राम भाइयों। जैसा भी हम जमाल से हूँ, मैं अपना बड़ा परिचय देना चाहता हूँ कि मैं जिला प्रधान, जहाँ से हमारे सीएम साहब मनोहर लाल खट्टर ने सीट निकाली है, वहाँ का मैं जिला प्रधान हूँ। और हम आए हफ्ता सीएम के पास किसी भी तरह से हाजिरी लगाते रहते हैं, चाहे मंत्री के माध्यम से